सलाम वालेकुम एंड वेरी गुड मॉर्निंग। कैसे जनाब? ठीक ठाक। क्या मौसम हुआ है? बारिश है, ये चली जा रही है। मौसम बहुत ज़बरदस्त हुआ है, बड़ा मज़ेदार मौसम है। और आज हमारे प्रोग्राम में हम इस मौसम में सिर्फ और सिर्फ कॉफ़ी का आ जाए। आना पड़ेगा, साथ चलना पड़ेगा। आ जाए, घूमते हैं फिरते और इन्जॉय करते हैं, काम वाम होते रहेंगे। سبحان الذي سخر الحاضر والعقد على القرين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. چلو جی چلو، سفر کا اسٹارٹ، سفر شروع ہو چکا ہے۔ بہت لمبا نہیں ہوتا میرا سفر، چھوٹے چھوٹے سفر کرتا ہوں تاکہ ذرا مزہ رہے۔ آج کل کنسٹرکشن اتنی ہو رہی ہے نا، ہر طرف سوچنا پڑتا ہے پہلے مجھے 5 منٹ کے، کون سی گلیوں سے جانا ہے، کون سی روڈ لینی ہے، ہر طرف جو ہے نا انہوں نے کھودا ہوا ہے۔ کیا خوبصورت موسم ہو رہا ہے، بارش کے ساتھ یہ ہلکی سی جو دھوپ ہے نا، زبردست۔ ایک تو یہ یار، یہ جو کیو لگ جاتی ہے نا، ابھی تو ٹریفک جو ہے نا وہ بہت ہو گئی ہے، بہت زیادہ۔ میں ٹریفک سے جیسے ناراض ہو گیا نا، میں یہ سب کچھ چھوڑ کے چلا جاؤں گا۔ میں اب ناراض ہونے والا ہوں، مجھے لگ رہا ہے میں ناراض ہونے والا ہوں اس ٹریفک سے۔ اتنی ٹریفک ہو چکی ہے کہ سنڈے کو یا منڈے ہو یا کوئی بھی دن تہوار ہو، آپ کو بہت ایکسٹرا ٹائم چاہیے۔ اچھا، اپنی طرف سے اتنی سہولت ہے کہ بنا رہے ہوتے ہیں کہ ایفیشنسی، کہ یہ بنا دوں وہ بنا دوں، یہاں سے ٹرن وہاں سے ٹرن، کہ مطلب اتنا کہ کسی ٹریفک اب نظر ہی نہیں آئے گا، کچھ ہوگا ہی نہیں۔ لیکن لو جی بھائی، ایک بھی جو مجھے رتی بھر لگا ہو کہ کوئی ٹریفک میں فرق نظر آیا ہو، اور مزید مجھے کنجیشن نظر آتا ہے ان سب چیزوں سے۔ اوپر سے جو 20 miles کر دیا انہوں نے تقریباً لندن، تقریباً M25 تو کر دیا، اور وہ اس سے تو اور جو ہے نا ٹریفک بالکل ایسا سست ہو گیا ہے کہ ہر جگہ ہر طرف رش ہی رش ہوتا ہے۔ وہ ابھی آپ رائٹ دیکھو میرا، اللہ ابھی دکھاتا ہوں میں آپ کو رائٹ، آپ کو مزہ آ جائے گا۔ کافی وافی جناب وہ کہتے ہیں نا، وہ سب آہو۔ پہلے آپ ٹریفک کا مقابلہ کریں جب تک کہ وہ منظر ہی غائب ہو جائے۔ نے اپنے لگا دیا بورڈ 4 hours کی پارکنگ اونلی، ورنہ یہاں فل پارکنگ تھی۔ لیکن کیسے پتا ان کو کہ یہ 4 hours ہے؟ یہ دیکھیں جناب، یہ نکلی ہے جو نہیں، جو یاد رہ جاتی ہے آسٹریلیا کی، تھوڑی بہت یاد رہ گئی ہے، آخری لمحات چل رہے ہیں، تو میں نے چلیں اس کو کھاتے ہیں، انجوائے کرتے ہیں۔ کیا بات ہے بھائی، نئی نئی چیزیں آئی ہوئی ہیں یہاں پر، یہ بھی اچھا ہے۔ کرسمس کی آفرس نہیں ہیں جناب، ایکچولی کیا ہے کہ چھوٹے بیٹے کی جو ہے وہ برتھ ڈے آ رہی ہے، وہ میں نے کہا چلے کوئی اچھا سا سپورٹی کوئی گفٹ ہونا چاہیے جو ذرا انجوائمنٹ کے ساتھ وہ پہن بھی لے اور انجوائے بھی کرے۔ اس میں ایسا کیا ہے کہ یہ 105 pounds کیا صرف اس کی وجہ سے؟ کیوں، کون سی آفر ہے؟ اتنی ہیوی پہن کے وہ چلے نا بندہ،
रश काफ़ी नज़र आ रहा है क्योंकि ये क्रिसमस करीब है ना, तो ज़्यादातर यहाँ इंग्लिश शॉपिंग शुरू हो चुकी है। अच्छा, घर से निकले तो बारिश हो रही थी, अभी बिल्कुल बारिश नहीं हो रही। ठीक है, मौसम अच्छा मिल गया, अचानक से मौसम चेंज हुआ ना, जिससे थोड़ा ईजी हो रहा है। मुझे इतनी अच्छी जैकेट पसंद आई, लेकिन मैंने अभी रोक दी कि यार पहले जिस काम से आया ना, पहले वो काम हो जाए। मैं आया था वैसे कॉफ़ी पीने था, लेकिन ये ना आप आते हो कुछ लेने और हो कुछ और जाता है। वैसे कुछ चीज़ों का ना मकसद समझ में नहीं आता, उसमें से एक ये, इसका क्या मकसद है, ये क्यों है? कुछ नहीं मिलता यहाँ से। जब आ जाओ, वो सर्दियाँ होंगी तो गर्मियों के कपड़े होंगे, गर्मी हो तो सर्दियों के कपड़े होंगे। अब मैं आया हूँ नेक्स्ट कि शायद कुछ नज़र आ जाए। कोस्टा तो नज़र आ गई है, हाँ ये कि क्रिसमस है ना, तो जो इनके डिस्प्ले हैं ज़्यादातर क्रिसमस के हवाले से हैं, इस तरह की चीज़ें। लेकिन हमें जो चाहिए वो डिफरेंट चीज़ चाहिए, कि हमें हमेशा डिफरेंट चीज़ चाहिए होती है जो मुश्किल से मिलती है। हाँ भाई, साथ चलना है हमारे, चलो आओ शॉपिंग करवा दे थोड़ी सी, आ जाओ। ठंड कदरे कम है, इसकी वजह से इजी हुआ हुआ है और हम घूम फिर रहे हैं। अब भूख भी थोड़ी सी लग गई है, यहाँ से सुबह से लग रहा है, मुझे लग रही है। इस तरह की विंडो जो है वो रेडी हो चुकी है, यहाँ पर डिस्प्ले से कितना मज़ेदार लग रहा है, ये ज़बरदस्त सेटिंग। हमारे यहाँ जैसे ईद पे कार्ड वगैरह दिए जाते थे, यहाँ पर जो है ना एक क्रिसमस के कार्ड दिए जाते हैं। ये फाइनली जी ले लिया, अरे भैया ये ले लिया इतना महंगा, लेकिन देखो कितने कंजूस हो गए कि बैग तक नहीं दिया उन्होंने, उन्होंने बैग नहीं है हमारे पास, क्योंकि अब कल्चर डिफरेंट हो चुका है। एक पेमेंट मैंने क्या की, बाहर एकदम अंधेरा हो गया, बल फारिग हो गया हूँ, फारिग इस सेंस में कि अभी ये शॉपिंग जो छोटे के लिए गिफ्ट लेना था ना बच्चे के लिए, मैंने ले लिया, और अब ये कि निकलते हैं। कुछ याद रहे कि सुबह से मैं कॉफ़ी पीने निकला हुआ, कि मैंने कॉफ़ी पीनी है, अभी तक से मुझे कॉफ़ी जो है ना नज़र आ रही है और मेरे हाथ में नहीं आ रही है, मैं सिर्फ वैसे अभी, हाँ जी ये देखें, खैर अभी तो ये लाइटें फुल लग गई हैं हर तरफ क्रिसमस। वैसे जो क्रिसमस का टाइम है ना, उसमें ज़्यादा जो मज़ा है ना देखने का, वो शाम में ही है एंजॉयमेंट शुरू। मैं यहाँ आया था ये कॉफ़ी के चक्कर में, घर का सामान वगैरह लेते हैं तो वो भी ज़रूरी है, उसके बाद फिर चाय भी पियेंगे कॉफ़ी पियेंगे। उससे 5 बजे ये बंद होता है पूरा जो शॉपिंग सेंटर, लेकिन अभी टाइम है मेरे पास आधा घंटा। काफ़ी कुछ हो गया और अब निकलने ही करते हैं, बहुत हो गया, अब मैं थक गया। लो जी, पूरे दिन कॉफ़ी ढूंढने के बाद ये कॉफ़ी मिली है। ठीक है जी, आइसी का मूड था, ठंड में आइस कॉफ़ी और साथ हम खाएंगे थोड़े से क्रिस्प। ठीक है, ये क्रिस्प होगा, लेट्स सी जितना पेट भर सकता है भरेंगे। ये भी पूरा हार्ड है,
मेरा वो आपने देखा होगा ब्लॉग में मेरे शुरू के हसन जो मेरा भांजा है लाहौर में, जना पूरा पूरा खाना पराठा पता नहीं क्या क्या कुछ वो रख के खा लेता है, और मतलब करता भी लग रहा होता मुझे एक बहुत बड़ा, और वो कर लेता है, चावल खा लेता है, अब चावल यूं करके खा लेता है चलाते हुए। अब ये रोड बंद, पीछे एक रोड दो रोडे में छोड़ कर आया हूँ बंद, और ये रोड भी बंद, ठीक है जी। तो बात ये है कि कॉफ़ी तो फिर क्या पीनी है मैंने, मैं तो ट्रैफिक ही देखता रहूँगा। अच्छी है, मज़ेदार है, तो मज़ेदार सीन ये है कि कॉफ़ी पीने आप जब जाएँ ना तो आपके पास पैसे होने चाहिए बहुत सारे, क्योंकि आप कॉफ़ी नहीं पियेंगे, आप शॉपिंग करेंगे। राइट, फाइनली कुछ घंटे की वेटिंग टाइम के बाद रश में और बहुत ज़्यादा एग्जॉस्टेड हो गए, मैं तकरीबन घर पहुँच चुका हूँ, और अगर मैं यहाँ से निकल रहा हूँ, नहीं निकल सकता। सबसे डेंजरस जो होता है ना मुझे ये लगता सीन के बस के पीछे से कोई भी आ जाए, ये मैं निकल गया। तो भारत मैं ये बता रहा था कि बहुत ही रश था, तो रश के बाद फिर मैं फाइनली अपने घर की तरफ पहुँच चुका हूँ। आज की वीडियो यहीं पर एंड करते हैं, मज़ा आया और सामान शामान ले लिया, और चलें इस बहाने कुछ सिस्टम ऑर्गेनाइज हो गया। अब ये चाय वाय पीते हैं, इंजॉय करते हैं, आप भी इंजॉय करें, अपना बहुत ख्याल रखिएगा, भाई को इजाज़त याद रखिएगा दुआओं में, ठीक है, और इंशाल्लाह फिर मिलते हैं अच्छी सी वीडियो में। अस्सलाम वालेकुम।